हेलो फ्रेंड्स, गॉडजिला बॉय हूँ मैं। और आज हम लोग खेलने वाले हैं ग्रैनी चैप्टर 2 दोस्तों। तो ये आज हम ये गेम खेलने वाले हैं। और दोस्तों इस गेम में मैंने सुना है हेलीकॉप्टर एस्केप आया है। तो यार चलो देखते हैं प्ले। तो हम लोग खेलेंगे इजी में। तो लो हम लोग तो आगे डे 1 में। तो भाई देखते हैं, चलते हैं भाई। यहाँ पे मैं चेक कर लेता हूँ, वो कुछ भी नहीं है। यहाँ पे भी हम चेक करके आते हैं दोस्तों, क्योंकि यहाँ पे बहुत टाइम मिल जाता है कुछ ना कुछ हेलीकॉप्टर एस्केप का। लो भाई यहाँ पे भी कुछ भी नहीं है। चलो चलो ऊपर चलते हैं हम लोग। दादा दादी तो नहीं हो। चले जा दादा, चले जा, हमें तुमसे कोई काम नहीं है। ओ डक्टे, बहुत सही। यहाँ पे कुछ भी नहीं है। हट यार, वो दादा तो ऊपर ही गया है। ओ लो दादी आ गई। नहीं, मैंने कोई आवाज थोड़ी ना की थी जो दादी आ गई। ओ हेलीकॉप्टर की भी मिल गई। ओ यार बहुत सही स्टार्ट। ओ भाई दादी यहाँ से भी आ गई। ओ मतलब वहीं से ही मुड़ के आई होगी। ऊपर ऊपर चलती है दादा, मत होना। ओ भाई लो, आवाज कर दी मैंने। दादा वैसे ही नहीं है, यहाँ पे फेंक देते। ओ यार हंस रही है बुढ़िया। हैं मुझे बस टन गन मिलने दो। यहाँ पे क्या है? पैडलॉक। ओ भाई दादी। ओ नहीं, ओ नहीं। ओ लो दे यार, दो आगे प्लीज, छोड़ दो। अब भाई मैं माफी मांगता हूँ, मैं चल रहा हूँ, मैं चला गया, मुझे मत मारना भगे भागो भागो। भाई बोट की का क्या करूँ मैं? यहाँ पे भी कुछ भी नहीं। वो लोग होना नहीं चाहिए। इस रूम में हम चेक कर लेते हैं। बंद कर देता हूँ, शायद यहाँ पे कुछ मिल जाए। यहाँ पे भी नहीं है। ओ भाई कुछ भी नहीं है। भाई मैनुअल भी चाहिए हमें हेलीकॉप्टर। ओ यार एक बार बंदूक मिलने दो, तुमको हेडशॉट मारूंगा मैं। यहाँ पे अरे यहाँ पे क्या आऊंगा। ओ यार आवाज कर दी। अच्छा दादी आएगी, पक्का आएगी। नहीं, ओ भाई आ गई। यार दादा नहीं है वैसे। ओ यार दोनों आ जाते हैं यार हमेशा। ओ यार चलो यार, बहुत सही मैनुअल। यहाँ पे क्या है? अबे तंगड़ी का क्या करूँ? यहाँ पे क्या है, जल्दी देखना होगा भाई। इजी मोड भी ना भाई। हट यार। ओ भाई लो, स्टन गन मिली मुझे। आ जाओ बुढ़े बुढ़िया आ जाओ। दादी आजा, आजा दादी। ले आगे शूट। ले हट यहाँ से। ग्रैंडपा भी यहीं पे ही कहीं पे। आजा, आना भी बुड्ढे। कहाँ पे? ओ अरे वो तो आवाज नहीं सुनता। अरे गया कहाँ पे यार? अभी तो नीचे आया था। तो यहाँ पे तो नहीं गया। अब यहाँ पे भी नहीं है यार। ये बुढ़ा गया कहाँ पे? बाथरूम में नहीं। अरे यार फिर तो वो पक्का नीचे गया है शायद। कहाँ पे ये? वो वैसा नीचे ही तो रहना चाहिए। वही मैं पूरा घर छान मारा मैंने। यार यहाँ पे गया है क्या? यहाँ पे हाँ ये ले। हाँ चल जा, सिवर जा। ओ भाई नहीं, सिक्योरिटी की चाहिए मुझे। हट यार, सिक्योरिटी की चाहिए थी। हट यार। ओ भाई लो, पकड़ लिया इसको।
बहुत सी स्टन गन्नी मुझे यहाँ पे पड़ी मिली। ओ भाई ये हू कौन कर रहा है? ओ सुप, इस बार मैं सिक्योरिटी की लूंगा। जागिर, दादी आएंगी, वो तो सुनती है आवाज। आ जाओ। हाँ दादी, 2 बार मार खाई गई आप तो। चलो दादी का कोई काम नहीं, सिक्योरिटी ले लेते हैं। चलो भाई भागो भागो भागो, सिक्योरिटी है। यहाँ पे मैंने वो 2 फेंके थे। ओ सिक्योरिटी की को अंदर नहीं फेंकना है मुझे, फिर मैं अंदर कैसे आऊँगा? एक ये टेप उठाओ, ड्रॉप। ओ भाई ग्लास, हाँ ग्लास फ्यूज, ये रही, उठा ले। बहुत सही, सब फेंको। और ये रही पिक्चर, सभी उठा लो। सब पिक्चर को जल्दी इकट्ठा करता हूँ मैं। ओ भैया रहा और एक पिक्चर, ये फेंक दो। तीसरा पिक्चर की तरफ चलते। भैया रहा तीसरा पिक्चर। दादा मेरे पीछे लग गया, वो चढ़ तो नहीं सकता, बच गया। नबी मेरे पीछे आ रहा था। वो भाई यहाँ पे देख लेता हूँ। ओ भाई अच्छा गैसोलीन कैन मिल गया, इसे ऊपर ही फेंक देता हूँ। ओ भाई अभी ये, ओ वेपन की। ओ भाई पर नीचे साथ दादा दादी है। ओ भैया घंटी ऊपर बजती है, पर वो ऊपर तो नहीं आ सकते, ये बताए मेरे को। अदर से मतलब इस साइड से। यहाँ पे हमें पिक्चर्स चाहिए। हेलीकॉप्टर की कहाँ पे है? तो दादा सो रहे, दादी मेरे पीछे लग गई है। वो यार दोनों। अच्छा दादी ने नहीं देखा, हम तो राउंड मार के आ गए। अब दादा क्या करेगा? घुस जा अंदर, हंस रहा है। अच्छा दादा आवाज नहीं सुन सकता। उठो, आजा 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 दादे। हो गया, अबे ये रहा सुप। ओ दादी आएगी, ऊपर ही है वो। आजा, अबे आवाज से नहीं आई। ये रही सुप। ओ भाई इतनी दूर से सूट नहीं लगता क्या? यहाँ पे गोली होनी चाहिए। हाँ अरे दादी इतना भी ले, अब ले आ गया मैं। और जा दादी, अबे ये अबे यहाँ पे आया ना मैं। सूट, अब कैसा लगा? तो अभी हेलीकॉप्टर की चाहिए बस, देखता हूँ इसके अंदर जाके। क्रोबार अच्छा है, अब उन बॉक्सेस के अंदर देखता हूँ मैं। चल यार क्रोबार उठा ले इसके अंदर। ओ यार कटिंग प्लायर है दूसरी जगह, यहाँ पे स्पार्क प्लग। ओ भाई अब तो सिर्फ सेफ की से ही कुछ हो सकता है। मैं सेफ की को जल्दी से ढूंढ लेता हूँ दोस्तों। ये हेलीकॉप्टर की मिल गई। ओ भाई सब सामान मिल चुके हैं हमें, अब सिर्फ मुझे जाना है ऊपर। प्लीज वो लोग आए ना, मत आना। बहुत सही नहीं आए, एक सेकंड। वो चलो अब हमें ये चाहिए, चलते हैं भाई यहाँ पे देख लेते। ये डोर हैंडल कोई काम का नहीं, अब हम सब चीज़ें लगा देंगे। बहुत सही। और भाई मैं वो भी करना क्या होगा? हाँ यहाँ पे सबसे पहले पिक्चर लगानी होगी। बताना। अबे चल ले, एक पिक्चर उठा, चल ऊपर चल ले। बहुत सही। और यहाँ से जाना है, मैं बार बार कंफ्यूज हो जाता हूँ। ये लगा दिया, अब चलते जल्दी से। ये आ गए,
अबे जल्दी उठा वरना वो लोग आ जाएंगे। चढ़ गया। आ गया आ गया आ गया। यस बहुत सही। चल चल नीचे। ये रहा उठा। ओ भाई वो लोग आ जाएंगे। अबे उठा ले। आजा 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 आजा। ये आ गए। लो दरवाजा खुल गया। अभी यहाँ पे क्या करना है? वो इसमें निशाना लगाना होगा क्या? चलो निशाना लगा लेते हैं। ओ अच्छा यहाँ पे अच्छा है, एमोस भी है। ले ले एमोस भर ले। ओ अबे यहाँ पे नहीं। अबे यार एक ही एमो है। वहाँ पे एमोस मिलता है क्या? मिले तो अच्छी बात है। लगा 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 बीच पे। ओए हट यार, इससे क्या होगा? वो एमो आते हैं। ओ यार आजा आजा आजा। ओ एक लग गया, बहुत सही। शूटिंग में मैं को थोड़ा ध्यान लगाना होगा। लग जा। ओहो भाई लग जा। ओ हट यार। लो यार दादा फिर से नाचने लग गया। बहुत सही। अब एक चीज बचा है। लग जा लग जा। आजा नीचे। बहुत सही। अब शायद ये दरवाजा खुलेगा। ग्लास फ्यूज। ओ ग्लास फ्यूज ही लगेगा ना? हाँ ड्रॉप। ये आगे लगा दिया। अब हम वहाँ पे जा सकते हैं। चलो यार जाके देख लेते हैं। ओ भाई बाहर आ गए। ओ भाई ये रहा हेलीकॉप्टर। शायद हमें टेप चाहिए, जल्दी जाते। तो हम लोग आ गए। कहाँ पे लगाना है? ये रहा टेप ही है ना? ओ अच्छा यहाँ पे। लो अब हमें गैसोलीन कैन चाहिए। ये मिल गया हमें गैसोलीन कैन। चलते हैं दोस्तों। बहुत सही। आ गया आजा। चल चल चल। ओ भाई लो हम आ गए। वो हेलीकॉप्टर अच्छा है। फ्यूल भर जा। ओ भाई अरे क्या हो गया यार, मेरा ध्यान ही चला गया था। भर जा भर जा भर जा। ये अब हेलीकॉप्टर की चाहिए। हम नीचे आ गए। हेलीकॉप्टर की उठा उठा उठा। चलो चल चल ऊपर ऊपर ऊपर। अब हम एस्केप कर सकते हैं। यस भाग भाग भाग। वो दोस्तों प्लीज चैनल पर ना तो लाइक एंड सब्सक्राइब कर दो। यार ये दादा अभी भी नाच रहा है, लगता है खुशी हो रही है इसे। हम आ गए। अंदर बैठ जा। स्टार्ट इंजन। यस हम लोगों ने एस्केप कर लिया। स्टार्ट हो जा स्टार्ट हो जा। वो गई वो गई वो गई। हो गया स्टार्ट। अब हम उड़े हेलीकॉप्टर में। ओ बाय बाय दादा दादी। ये हम चल रहे तुम्हारे घर से। बाय। तो ये हम चले गए। तो दोस्तों आज की वीडियो यहीं पे एंड होती है और मैं आपसे अगली वीडियो में मिलूंगा। और तब तक के लिए आप सबको बाय बाय बाय।